डियर स्टूडेंट्स, आप सभी का इंजीनियर इंद्रजीत यादव टेक्निकल क्लासेस में स्वागत है। आज हम आपको लेक्चर नंबर 4 पढ़ाएंगे, फ्लेक्सिबल मैन्युफैक्चरिंग सिस्टम यानी कि FEM। स्टूडेंट सीएनसी मशीन में इसका बहुत ज़्यादा जो है उपयोग है और एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से स्टूडेंट बात करें तो ये आपका 5 इसमें से कम 5 से 10 मार्क्स जो है क्वेश्चन पे फिक्स हैं कि जो है सीएनसी मशीन के बारे में। जो एक करंट जो आपका लेक्चर है स्टूडेंट्स, इसमें फ्लेक्सिबल मैन्युफैक्चरिंग सिस्टम के बारे में बात करेंगे हम कि क्या होता है, कैसे होता है। स्टूडेंट चैप्टर नंबर 6 आपका चल रहा है और लेक्चर नंबर 4 है। ठीक है, तो चलिए बात करते हैं कि फ्लेक्सिबल मैन्युफैक्चरिंग सिस्टम क्या होता है। स्टूडेंट्स देखिए, फ्लेक्सिबल मैन्युफैक्चरिंग सिस्टम मशीन टूल्स सामान्यतः एनसीओ और सीएनसी मशीन टूल्स का एक ऐसा समूह है जो ऑटोमेटिक मटेरियल हैंडलिंग सिस्टम तथा स्टोरेज सिस्टम के से आंतरिक रूप से जुड़ा होता है और इसका नियंत्रण जो है कंप्यूटर सिस्टम द्वारा किया जाता है। डियर स्टूडेंट्स, इसमें जो है फ्लेक्सिबल मैन्युफैक्चरिंग सिस्टम में क्या होता है कि इसका एक जो कॉम्बिनेशन होता है, इसमें दो चीज़ें होती हैं। पहली चीज़ क्या होता है स्टूडेंट्स, आपका पहली चीज़ इसमें होता है कि इसमें जो है ऑटोमेटिक मटेरियल हैंडलिंग सिस्टम होता है। दूसरा स्टोरेज सिस्टम होता है। क्या होता है स्टूडेंट्स? स्टोरेज सिस्टम होता है। और तीसरा क्या होता है स्टूडेंट्स कि ये इसमें कंप्यूटर सिस्टम यानी कि तीन चीज़ों के कॉम्बिनेशन होता है जो मिल करके एक फ्लेक्सिबल मैन्युफैक्चरिंग सिस्टम को बनाता है। फ्लेक्सिबल मतलब स्टूडेंट लोग समझते हैं, फ्लेक्सिबल मतलब होता है कि हम अपनी आवश्यकता अनुसार जो चीज़ चाहे कर सकते हैं, चाहे ड्रिलिंग हो चाहे बोरिंग। अभी मैं आपको आगे डिस्कस करूंगा इसके बारे में। ठीक है, चलिए बात कर लेते हैं कि एलिमेंट्स ऑफ फ्लेक्सिबल मैन्युफैक्चरिंग सिस्टम यानी कि फ्लेक्सिबल मैन्युफैक्चरिंग सिस्टम के कौन कौन से मेन एलिमेंट्स हैं। इसमें याद रखिएगा, इसमें मुख्यतः इसके 3 एलिमेंट्स होते हैं। पहला है आपका ऑटोमेटिक मशीन टूल्स, दूसरा है ऑटोमेटिक मटेरियल हैंडलिंग सिस्टम और तीसरा है कंप्यूटर कंट्रोल सिस्टम। स्टूडेंट्स देखिए, हमने आपको पहले ही बता दिया था कि जो आपका फ्लेक्सिबल मैन्युफैक्चरिंग सिस्टम होता है, इसमें मेनली जो है आपके 3 एलिमेंट्स होते हैं। कौन कौन से होते हैं? फर्स्ट ऑफ ऑल फर्स्ट आपका है ऑटोमेटिक मशीन टूल्स, दूसरा है ऑटोमेटिक मटेरियल हैंडलिंग सिस्टम और तीसरा है कंप्यूटर कंट्रोल सिस्टम। स्टूडेंट्स, इन 3 के बिना आपका FMS नहीं हो सकता है। ये तीनों आपको कैसे करते हैं आगे हम आपको दिखाते हैं 1 बाय 1 करके। ठीक है स्टूडेंट्स, देखिए यहाँ पे एक डायग्राम है जो दिखाता है कि कैसे ये वर्क करता है। स्टूडेंट ध्यान दीजिएगा, ये एक आपको मशीन टूल्स ऑटोमेटिक मशीन टूल्स यहाँ पर है और एक मशीन ऑटोमेटिक टूल्स यहाँ पर है और यहाँ पे एक आपका रोबोटिक आर्म्स ऑफ मटेरियल हैंडलिंग लगा हुआ है। स्टूडेंट ध्यान दीजिएगा, यहाँ से होता क्या है कि जो वर्क पीस स्टूडेंट देखिए यहाँ पे ऑटोमेटिक क्या करते हैं, यहाँ से वर्क पीस ट्रेवल्स इन द ऑटोमेटिक कन्वेयर। ध्यान दीजिएगा स्टूडेंट्स, जो पहले ही हमने आपको यहाँ बता दिया है, इसमें 3 एलिमेंट्स होते हैं। कौन कौन से? ऑटोमेटिक मशीन टूल्स। ये जो मशीन टूल्स आपके हैं क्या है स्टूडेंट्स हैं कि ऑटोमेटिक मशीन टूल्स हैं। कैसे हैं स्टूडेंट्स? ऑटोमेटिक मशीन टूल्स हैं। दूसरा है ऑटोमेटिक मटेरियल हैंडलिंग सिस्टम यानी कि जो मटेरियल हैंडलिंग सिस्टम होगा स्टूडेंट, वो क्या है? ऑटोमेटिक हैंडल करेगा यानी कि जो रोबोट्स आपका रोबोट आर्म द्वारा मटेरियल हैंडलिंग करेंगे हम, वो यहाँ से क्या होगा? ये ऑटोमेटिक होगा स्टूडेंट्स। थर्ड आपका है कंप्यूटर कंट्रोल सिस्टम। ठीक है स्टूडेंट्स, यहाँ पे इसमें आपको यहाँ दिखाया नहीं गया है, अलग से बनता है यहाँ से, जो जिसके द्वारा इसको कंट्रोल करते हैं, क्योंकि यहाँ पे अलग अलग बना है। ठीक है, तो देखिएगा यहाँ पे जो ये तीसरा फिगर स्टूडेंट ध्यान दीजिएगा, इसमें हो क्या रहा है कि इसमें जो वर्कपीस आपको दिखेगा है वो ऑटोमेटिक का होते हैं, ऑटोमेटिकली के कन्वे करते हैं। देख लीजिएगा, यहाँ से जनरेट होते हैं, जनरेट होने बनने के बाद जो है ये ऑटोमेटिकली कन्वे करते हैं। यानी कि जो आपका फ्लेक्सिबल मैन्युफैक्चरिंग सिस्टम स्टूडेंट्स है, बेसिकली 3 चीज़ें, यानी कि इसमें ऑटोमेटिक मशीन होना चाहिए, ऑटोमेटिक मटेरियल हैंडलिंग सिस्टम होना चाहिए, कंप्यूटर होना। यानी कि अगर एक बार हम प्रोग्रामिंग कर देंगे स्टूडेंट्स, एक बार हम इसमें प्रोग्रामिंग कर दें तो ऑटोमेटिक क्या हो जाएगा, आपका सारा काम होता रहेगा और प्रोडक्शन होता रहेगा। ठीक है, तो चलिए इसके बारे में हम एक बार सीख लेते हैं आपके कि क्या होता है, इसकी हानियाँ और लाभ क्या क्या हैं। ठीक है ना, तो FMS के लाभ क्या है ध्यान दीजिएगा। इसका प्रोडक्शन तीव्र होता है तथा एक पार्ट से दूसरे पार्ट में परिवर्तन कम लागत समय में होता है। तो ध्यान दीजिएगा, जिसमें प्रोडक्शन होता है वो बहुत फास्ट होता है। ठीक है ना, और जो उसका पार्ट का प्रोडक्शन होता है वो एक पार्ट से दूसरे पार्ट में
कम समय कैसे होता है, ध्यान दीजिएगा। अगर मान लीजिए आपका, ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर एक सिस्टम है, एक यहाँ पे मशीन है, 2 3 4 5 6 लगा हुआ, ठीक है ना। अब प्रोसेस में है कि अगर आपका वर्क पीस यहाँ से जा रहा है, ठीक है ना, यहाँ ड्रिलिंग है, यहाँ ड्रिलिंग है, यहाँ बोरिंग है, यहाँ मशीनिंग, ठीक है। मान लीजिए यहाँ पे नेक्स्ट प्रोसेस है, अलग अलग प्रोसेस है, ठीक है ना। तो अब प्रोसेस ये है कि यहाँ से होने के बाद यहाँ पहुँचेगा, फिर यहाँ आएगा, ठीक है ना, ये प्रोसेस है। लेकिन एफएमएस का कहता है कि एफएमएस ये कहता है कि अगर हमारा प्रोडक्ट यहाँ पहुँचा है, अगर हमें इस प्रोसेस की जरूरत पड़ गई तो हम इसको यहीं से फ्लेक्सिबल हमें कर लें, उसके बाद इसको हम आगे प्रोसीड करेंगे, फिर जरूरत पड़ी तो हम इसको यहीं से कर लेंगे। यानी कि फ्लेक्सिबिलिटी के अकॉर्डिंग, यानी कि हमारी सुविधा के अनुसार हम इसको जो है उसमें हम करेंगे। तो क्या होता है स्टूडेंट्स में कि जो इसका जो पार्ट प्रोडक्शन होता है वो कम होता जाता है। और दूसरी चीज़ में क्या है स्टूडेंट्स की, जो मानव श्रम की लागत में कमी आ जाती है, यानी कि इसमें कम आदमियों में जो है आपका काम हो जाता है। तीसरा है इसके स्टोरेज में कमी आती है, यानी कि जो भंडारण होता है स्टूडेंट्स इसमें कम होता है। क्यों? क्योंकि हम जब हम जानते हैं कि इसका प्रोडक्शन फास्ट होता है तो हम उसका स्टोरेज कम रखेंगे, ठीक है ना। जब जब रिक्वायरमेंट होगी तो इसका प्रोडक्शन हो जाएगा। नेक्स्ट इसमें ऑटोमेटिक होने के कारण गुणवत्ता उच्च होती है। इसमें ध्यान दीजिएगा, जब भी कोई भी चीज़ का जो ऑटोमेटिक प्रोडक्शन होता है तो उसमें जो है मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट होने के चांसेस कम रहते हैं, ठीक है ना। इसलिए उसकी क्वालिटी क्या होती है, हाई होती है। क्या होती है स्टूडेंट, क्वालिटी जो होती है इसकी हाई होती है। आउटपुट इनपुट लागत कम होती है। स्टूडेंट ध्यान दीजिएगा कि इसमें होता क्या है कि जो इसकी इनपुट और आउटपुट कॉस्ट होती है वो कम होती है। नेक्स्ट क्या है, पूंजी की बचत अधिक होने लगती है क्योंकि मानव श्रम, ह्यूमन एरर और पुनः यानी रिपेयरिंग और रिजेक्ट में कम आती है। यानी कि जो इसमें क्या होता है, जैसे क्या होता है कि अगर हम जब कोई कार्य मैनुअली करते हैं तो उसमें कुछ ना कुछ डिफेक्ट आ जाते हैं, ठीक है ना। बट हमें क्या करना है कि जब कोई कार्य ऑटोमेटिक होने लगता है, क्या होता है, ऑटोमेटिक होता है तो उसमें क्या होता है कि उसमें मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट और ये जो मानव त्रुटि हो गई है, ठीक है ना, ह्यूमन एरर जो होता है वो रिपेयरिंग जो रिजेक्शन उसमें क्या होती है, कमी आ जाती है, ठीक है ना। ये चीज़ में इसकी प्लस पॉइंट्स है। इसकी क्या है, प्लस पॉइंट्स है कि फास्ट प्रोडक्शन होता है और मानव श्रम की कमी होती है, स्टोरेज में भी कमी आती है। ऑटोमेटिक होने के कारण इसकी क्या होता है, क्वालिटी अच्छी होती है और इसकी इनपुट आउटपुट लागत होती है वो कम होती है। और नेक्स्ट क्या है, इसकी पूंजी बचत अधिक होने लगती है क्योंकि मानव श्रम, मानव त्रुटि और जो पुनः वर्क यानी रीवर्क और रिपेयर रिजेक्ट में क्या होती है, कमी आ जाती है। अब देखते हैं, आपको पता है कि कुछ चीज़ों की जब अगर वो है लाभ है तो कुछ हानियाँ भी होती हैं। वैसे इसमें एफएमएस में है, क्या होता है इसकी हानियाँ हैं, पहले का प्रारंभिक लागत उच्च, इसमें ध्यान दीजिएगा कि प्रारंभिक लागत उच्च होती है। यानी कि जब हम इसको स्टेगनेटिंग करेंगे, जब इसको हम स्टेब्लिश करेंगे स्टूडेंट्स, उसमें उसकी कॉस्ट क्या होती है, वो हाई होती है। कॉस्ट क्या होती है, हाई होती है। यानी जब उसको सिस्टम को सेटअप करेंगे उस ड्यूरेशन में क्या होगा, उसका कॉस्ट हाई होगा और अच्छी लागत होती है। यानी इसका जो मेंटेनेंस होता है स्टूडेंट, जो ऑटोमेटिक मशीनें हैं तो मशीनों को मेंटेनेंस की आवश्यकता क्या होती है, ज़्यादा पड़ती है और इसमें क्या होगा, मेंटेनेंस कॉस्ट हाई होती है। नेक्स्ट है त्वरित तकनीकी खराब संभव, यानी कि ध्यान देंगे ऑटोमेटिक मशीन है तो इसमें कभी भी मशीनों खराब हो सकता है, संभावना रहती है कि वही चल रहा है, बीच में कोई समस्या आ गई, ठीक है स्टूडेंट्स। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं कि फ्लेक्सिबल मैन्युफैक्चरिंग सिस्टम के प्रकार क्या है, कितने प्रकार के एफएमएस होता है, ठीक ना। फर्स्ट है सिंगल मशीन सेल, दूसरा है फ्लेक्सिबल मैन्युफैक्चरिंग सेल और तीसरा है फ्लेक्सिबल मैन्युफैक्चरिंग सिस्टम। यानी कि जो एफएमएस के प्रकार हो 3 प्रकार का होता है। पहला सिंगल मशीन सेल, देखिएगा इसमें यहाँ पे है मशीन टूल है, पार्ट्स है, ये क्या बोलते हैं, सिंगल मशीन सेल इसको, ठीक है ना। देखिए मेनली 3 प्रकार का होता है, कौन कौन सा स्टूडेंट, सिंगल मशीन सेल, फ्लेक्सिबल मैन्युफैक्चरिंग सेल और फ्लेक्सिबल मैन्युफैक्चरिंग सिस्टम, ठीक है ना। तो पहले बात कर लेते हैं सिंगल मशीन सेल क्या होता है। इसमें केवल एक सीएनसी मशीन होती है जिसके साथ एक ऑटोमेटिक मटेरियल हैंडलिंग चढ़ाने उतारने के लिए लगी होती है या बैच उत्पादन के लिए उपयुक्त होता है। यानी कि स्टूडेंट देखिएगा यही आपका है सिंगल मशीन सेल। यानी कि इसमें क्या होता है कि इसमें केवल एक ही सीएनसी मशीन लगी होती है और उसके साथ में क्या होता है, एक ऑटोमेटिक मटेरियल हैंडलिंग का सिस्टम लगा होता है जो उतारने चढ़ाने के लिए लगा होता है। और ये किस लिए फिक्स होता है, मतलब बढ़िया होता है ये
बैच प्रोडक्शन के लिए। किसके लिए? यानी कि एक ही प्रकार का प्रोडक्शन करना है तो वो बैच प्रोडक्शन के लिए होता है। क्यों? क्योंकि इसमें सिंगल मशीन सीएनसी मशीन लगी है। ठीक है ना स्टूडेंट। दूसरा चीज आपका है फ्लेक्सिबल मैन्युफैक्चरिंग सिस्टम। फ्लेक्सिबल में क्या होता है स्टूडेंट? सेल है, इसमें 2 या 3 मशीन टूल्स ऑटोमेटिक मटेरियल हैंडलिंग सिस्टम के साथ लगी होती है। यह बैच उत्पादन के साथ साथ बदलते उत्पादन शेड्यूल तथा बढ़ते उत्पादन क्षमता के लिए उपयुक्त होता है। इसमें ध्यान दीजिएगा, जो आपका पहला वाला था, पहला यानी कि सिंगल मशीन सेल था, उसमें केवल एक ही था। क्या था? मशीन टूल्स था, सिंगल, केवल एक सीएनसी मशीन थी। ठीक है ना। और एक ऑटोमेटिक मटेरियल हैंडल लगा हुआ था। ठीक है। और इसमें क्या है, जो फ्लेक्सिबल मैन्युफैक्चरिंग सेल है, इसमें क्या है, इसमें कि 2 या 2 से अधिक क्या होती हैं, 2 या 2 3 सीएनसी मशीन क्या होती है, टूल ऑटोमेटिक मटेरियल हैंडलिंग से लगी होती हैं। और ठीक है ना। और इसमें क्या होता है कि बैच प्रोडक्शन के साथ साथ इसमें अगर हम प्रोडक्शन में जो उत्पादन यानी कि मैंने जो आपका प्रोडक्शन शेड्यूल है कि कारण जो अगर बढ़ रहा है तो उसकी के लिए भी ये उपयुक्त होता है। यानी कि एक मशीन टूल्स आपका यहाँ पर लगा हुआ है, एक यहाँ, एक यहाँ, यानी कि 3 लगा हुआ है। ठीक है ना। यानी कि इसमें क्या है कि अगर हम बैच के साथ साथ हम अगर अलग का भी प्रोडक्शन, दूसरे चीज़ों का भी प्रोडक्शन करना चाहें तो इसमें हम इसमें आसानी से कर सकते हैं। समझ गए होंगे आप लोग। कन्फ्यूजन नहीं करना है। सिंगल में क्या होगा, एक सीएनसी मशीन लगी होगी। और फ्लेक्सिबल मैन्युफैक्चरिंग सिस्टम में क्या होगा, 2 या 3 मशीन लगी होगी। ठीक है। थर्ड स्टूडेंट आपका है फ्लेक्सिबल मैन्युफैक्चरिंग सिस्टम। यानी कि पूरे सिस्टम की बात करें कि यार इसमें क्या हो रहा है कि इस सिस्टम में 4 या 4 से अधिक सीएनसी मशीन लगी होती है। सभी सीएनसी मशीन एक कॉमन ऑटोमेटिक मटेरियल हैंडलिंग यूनिट से जुड़ी होती है। यह उपयुक्त वर्ड 2 प्रकार का बेहद रूप है। स्टूडेंट ध्यान दीजिएगा, इसमें कैसे होता है ये आपका एक एफएमएस सिस्टम है। क्या है? एफएमएस सिस्टम यानी कि फ्लेक्सिबल मैन्युफैक्चरिंग सिस्टम है। इसमें 4 या 4 से अधिक मशीन सीएनसी मशीन लगी होती है। तो आपका सेंटर मशीन सीएनसी मशीन 1 हो गई, सीएनसी मशीन 2 हो गई, सीएनसी मशीन 3 हो गई और सीएनसी मशीन 4 हो गई। 4 मशीन लग गए स्टूडेंट। इन चारों का कंबाइन करके एक मटेरियल हैंडलिंग सिस्टम लग गया है। चारों का कंबाइन जो है एक मटेरियल हैंडलिंग सिस्टम लग गया है। और यहाँ का लोडिंग अनलोडिंग सिस्टम, यहाँ पे क्या होगा, वर्क प्रोजेक्ट रैक्स ऑफ, यानी कि अब क्या करना हमको है। इसमें क्या होता है, इसमें जो है आपका एक साथ जो है कई मशीनें, सीएनसी मशीनें होती हैं और उनको कंबाइन करके सिर्फ एक कॉमन जो है ऑटोमेटिक मटेरियल हैंडलिंग यूनिट होती है, जो क्या करती है कि इसके भी मेटल हैंडल करेगा, इसके भी, यानी कि चारों का कंबाइन जो भी मेटल, सपोज दैट यहाँ से कोई और परफॉर्म हुआ है तो क्या करेगा, ये इसको परफॉर्म करेगा, फिर इसको हैंडल, फिर यहाँ से करेगा, ये करेगा। ठीक है ना। ये इस तरह से करेगा। ये आपका रैक फॉर वर्क इन प्रोग्रेस, यानी कि ये क्या करेगा, आपका वर्क दिखाएगा कि आपका वर्क कहाँ पहुंचा है। ठीक है ना। समझ गया। वो फ्लेक्सिबल मैन्युफैक्चरिंग सिस्टम में क्या होता है। और इसमें एक चीज और ध्यान दीजिएगा स्टूडेंट, फ्लेक्सिबल में एक चीज ये भी होता है कि अगर हमारा मन कर दिया कि पहले हमको, ये आपका 4 मशीनें हैं, 4 मशीनें हैं स्टूडेंट, तो चारों मशीनें हैं तो अगर हमारा मन कर दिया कि नहीं हम पहले तीसरे से वाला कुछ काम कराएंगे, जिससे सपोज दैट हमको ड्रिलिंग करना है। ठीक है ना। ड्रिलिंग की यहाँ पे है और बोरिंग की यहाँ पे, कटिंग की यहाँ पे। ठीक है ना। कटिंग की यहाँ पे तो हमने कहा पहले यहाँ पहुंचा था तो हमने सोचा कि चलो इसे कटिंग कर लेते हैं। ठीक है ना। तो फिर नया चलो बोरिंग कर लेते हैं, चलो बोरिंग यहाँ कर देंगे इसको, उसके बाद हम कटिंग करेंगे। यानी कि फ्लेक्सिबिलिटी के अकॉर्डिंग है, हम अपनी आवश्यकता अनुसार उसको जैसे चाहे हम उसको जो नीड लगेगा हम उसको वहाँ से कर सकते हैं। ठीक है स्टूडेंट। अब बात करते हैं कंप्यूटर एडेड डिजाइन की। किसकी बात करेंगे स्टूडेंट्स? कंप्यूटर एडेड डिजाइनिंग, कैड की बात कर रहे हैं। इसमें हम क्या करता है, इसमें कंप्यूटर एडेड डिजाइन आपका कंप्यूटर की सहायता से डिजाइन संबंधित कार्य, जैसे डिजाइन बनाना, डिजाइन का विश्लेषण करना, डिजाइन का विकास करना, कंप्यूटर एडेड डिजाइन के अंतर्गत आता है। स्टूडेंट ध्यान दीजिएगा, जब भी कोई ऑटोमेटिक मटेरियल सिस्टम जब जो प्रोडक्ट बनता है उसमें क्या होता है कि सपोज दैट हमको ये बनाना है। ठीक है ना। तो जब हम कैड का प्रयोग करेंगे तो पहले क्या होता था, पहले ये होता था कि हम
एक एक डिजाइन बनाते जाते थे, उसको सैंपल कर निकालते जाते थे, नहीं लगता फिर उसको फिर से बनाते, फिर से बना, बार बार करते रहते थे, ठीक है ना। लेकिन जब ऐसे ही हमारा कैड आया है तो कैड में हम क्या करते हैं, पहले उसका डिजाइन बना लेंगे, उसका एनालिसिस कर लेंगे, फिर डिजाइन देखेंगे अच्छा नहीं लग रहा है तो थोड़ा मॉडिफाई करना है, उसको मॉडिफाई भी कर लेंगे, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। अभी हमने कोई भी वर्क लैब में काम नहीं किया, हमने सिर्फ कहाँ किया है, कंप्यूटर पे कार्य किया है, हमें लगा कि इसको मोटा कर दिया, हमने इसको मोटा कर दिया, ठीक है ना, ध्यान दीजिएगा। फिर हम लगा नहीं इसमें थोड़ा सा हल्का सा मॉडिफिकेशन करना चाहिए, तो हमने मॉडिफिकेशन करके देख लिया। यानी कि हम ऐसी इस चीज़ इसमें होती है कि जब हम डिजाइन करेंगे तो डिजाइन करने के बाद हम उसके सारा विश्लेषण करने, प्रोडक्ट बनने से पहले उसका विश्लेषण कर लेंगे कि कैसा लगेगा, इसमें अगर इसको इस तरह कर दें कैसा लगे तो क्या होगा, और अगर इसकी मोटाई बढ़ाने पतला, यानी कि सारा चीज़ों को एनालिसिस करने के बाद वर्चुअली देखने के बाद देखें सब कुछ फिट है, तो हम क्या करते हैं इसको डिजाइन का अप्रूवल देते हैं। उसके बाद हम क्या करते हैं इसको प्रोग्रामिंग करके फिर कंप्यूटर में फिर हम क्या करते हैं, हम प्रोडक्शन करते हैं। समझ गए होंगे आप लोग। तो कैड का काम यही होता है। अब बात करते हैं कंप्यूटर के दो कौन कौन घटक होते हैं। इसके दो मेन एलिमेंट्स होते हैं, आईसीजी और डिजाइनर, यानी कि इंटीग्रेटेड कंप्यूटर ग्राफिक्स और डिजाइनर होते हैं, ठीक है स्टूडेंट। पहला क्या है, बात करते हैं इंटरेक्टिव कंप्यूटर ग्राफिक्स, यानी कि आईसीजी क्या होता है। यह एक सिस्टम होता है जो हार्डवेयर एवं सॉफ्टवेयर का सम्मिलित रूप होता है। इसकी सहायता से हम न केवल डिजाइन की डाटा को चित्रों, आरेखों, चिन्हों के रूप में प्रदर्शित करते हैं, बल्कि उसमें बदलाव, सुधार, छोटा या बड़ा, जोड़ना घटाना भी कर सकते हैं, ठीक है। जो आईसीजी होता है, आईसीजी भी क्या करते हैं कि हम इसमें जो आपका हार्डवेयर सॉफ्टवेयर चाहता है उसमें क्या करते हैं, जो सपोज दैट हमने बताया ना आपको कि हमने एक डिजाइन बना दिया, हमने एक डिजाइन जब बना दिया था, इस डिजाइन को हम किसको स्टूडेंट, हम अगर इस डिजाइन की बात करें तो इसमें हम इसको डाटा के चित्र को किसी भी चित्र रूप में उसको देख सकते हैं। छोटा बड़ा करना, जो मॉडिफिकेशन करना हम यहाँ पे कर सकते हैं, ठीक ना। कुछ सपोज मन कर देख नहीं इस तरह करना है, यहाँ से इस तरह करना है, वो सारी चीज़ हम क्या कर सकते हैं, इसमें हम इस चीज़ को हम यहाँ पे कर सकते हैं, ठीक है ना। किस में करेंगे, आईसीजी में, ध्यान देगा स्टूडेंट, ठीक है ना। आईसीजी यानी इंटरेक्टिव कंप्यूटर ग्राफिक्स में की अंतर्गत ही सारा चीज़ हम इसमें करेंगे। एक किसके एलिमेंट्स है, कैड के। दूसरा क्या सुनता है, डिजाइनर। यह मुख्यतः स्वतंत्र विचारक होता है जो किसी उत्पाद की कल्पना करता था, उसको रूप देने के लिए विभिन्न ज्यामिति की रचना करता है, ठीक है सर। ध्यान दीजिए डिजाइनर क्या करता है कि सपोज दैट हमें इस चीज़ का डिजाइन करना है, तो सबसे पहले डिजाइनर क्या करेगा, अपने माइंड में सेट करेगा कि इस तरह बनाना, किस तरह बनाना। जब वो बना लेगा, बनाने के बाद ही बनाने के डिजाइन में बनाना था, हमारे दिमाग में आया तो हमने इसको बना दिया। अब इसको बनाने के बाद जब हम आगे बढ़ेंगे तो हम जब यहाँ से हमने सोचा नहीं अब यहाँ से ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, अब इसको हम पास कर देते हैं। पास करेंगे तो पास करने के लिए अभी हमें पास कहाँ ही पहुँचेगा, आईसीजी में पहुँचेगा। आईसीजी में हम क्या करेंगे, सारी चीज़ का एनालिसिस करेंगे। क्या करेंगे, इसका एनालिसिस करेंगे, उसको जोड़ना, घटाना, बड़ा करना, देखना, वो मॉडिफिकेशन सारा चीज़ हम वहीं पे इसको कर देंगे। कि पहले जो डिजाइनिंग का काम होता है वो डिजाइनर आपका यही करता है, ये स्वतंत्र होता है, इसमें किसी का इंटरेस्ट नहीं होता है, ठीक है स्टूडेंट। देखते हैं कैड का मुख्य उद्देश्य क्या है। कैड का, क्योंकि किसी चीज़ का उद्देश्य होता है ना, जब कोई भी चीज़ हम डिजाइन करते हैं तो हमारा उद्देश्य क्या होता है, डिजाइन की क्वालिटी को बढ़ाना है, डिजाइन के जो डेटा है उनको सिक्योर करना है, डिजाइन के जो डेटा है उसको सुरक्षित उनसे इम्प्रूवमेंट करना है, डिजाइनर की जो प्रोडक्शन है उसमें क्या करना है, इंक्रीमेंट करना है, उत्पादन संयंत्र के लिए डेटाबेस एकत्र करना है, और जो आपका जो प्लांट है उसकी इफिशियंसी को बढ़ाना है। यानी कि देखिए हम जब कैड की बात करते हैं कि कैड हम किस लिए उपयोग कर रहे हैं, तो इसमें हम जगह कैड में क्या होता है कि हम उसमें कई चीज़ें देखते हैं, उसकी क्वालिटी को बढ़ाते हैं, उसके डेटा को सिक्योर करते हैं, और उसके जो जो डिज़ाइन के जो डेटाज होते हैं उसमें इम्प्रूवमेंट करते हैं, ठीक है ना, और उसकी वो प्रोडक्शन की जो है उसमें इंक्रीमेंट करते हैं। साथ में हम क्या करते हैं कि जो डेटाबेस होते हैं उसके जो उसमें क्या करते हैं, डेटा को कलेक्ट करते हैं। और लास्ट पॉइंट हमारा क्या है इसमें, हम उसकी जो एफिशिएंसी है उसको हम क्या करते हैं स्टूडेंट, इंक्रीज करते हैं, ठीक है स्टूडेंट। अब बात करते हैं कैड, स्टेप फॉर कैड। कैड की डिजाइन क्या है, उसमें जो कैड हम करेंगे यानी कि कैड के जो प्रयोग करेंगे उसमें कौन कौन से स्टेप आते हैं। पहला स्टूडेंट स्टेप आपका होता है
कि डिजाइन की आवश्यकता को पहचानना, ठीक है ना। डिजाइन की आवश्यकता को, अगर मान लीजिए हमारे दिमाग में आ गया कि नहीं हमको चतुर्भुज बनाना है, सर चतुर्भुज कह रहे हैं, स्क्वायर बनाना है, ठीक है ना, हमने बना लिया, किस लिए बनाना है, ये भी बनाना है। उसके बाद दूसरी समस्या, पहले मैंने दिमाग में आया कि आवश्यकता क्या है, अगर हमें लगे इसकी आवश्यकता है तो हम इसको बनाएंगे, ठीक है। हमने क्या किया है, आवश्यकता पहचान लिया। डिजाइन की समस्या की परिभाषा, अब देखेंगे कि जो डिजाइन बनाया है हमने, इसमें क्या क्या समस्याएं आ रही हैं, इसमें हमें क्या क्या समस्याएं आ रही हैं। डिजाइन का संयोजन, यानी कि देखेंगे इसमें क्या क्या हम जोड़ सकते हैं, क्या क्या हम घटा सकते हैं, ठीक है। डिजाइन की संयोजन, उसके बाद आता है डिजाइन का विश्लेषण एवं स्पष्टीकरण, यानी कि अब इसका हम विश्लेषण करेंगे और उसको स्पष्ट करेंगे। लास्ट में डिजाइन का मूल्यांकन, फिर क्या करेंगे, इसका हम एवोल्यूशन करेंगे कि डिजाइन सही बनी है कि नहीं बनी है। और जब एवोल्यूशन हो जाएगा उसके बाद फाइनल कहाँ बनेगा स्टूडेंट, कि इसको हम रिप्रेजेंट करेंगे। क्या करेंगे स्टूडेंट, हम रिप्रेजेंट करेंगे, किस लिए, कि हमारा डिजाइन अब यहाँ पे बन गया। पहले क्या थी हमारी, कि हमने आवश्यकता थी उसको पहचान लिया, उसकी परिभाषा को हमने कर लिया कि भाई ये हमारी समस्या है, इसमें आ रही डिजाइन समस्याएं आ रही हैं। फिर हमने उसको कॉम्बिनेशन को किया हमने, उसके बाद हमने उसको डिजाइन का विश्लेषण किया है और उसके बाद स्पष्टीकरण कर लिया है। उसके बाद हमने उस डिजाइन का एवोल्यूशन कर लिया कि नहीं ये इतने लोड पे बियर कर सकता है, ये इतने लोड पे कर सकता है, ऐसे कर सकता है, वैसे कर सकता है, सब हमने उसका कर लिया, इसका हमने मूल्यांकन कर लिया, विश्लेषण कर लिया। उसके बाद हम क्या करेंगे, डेटा को रिप्रेजेंट कर देंगे, यानी कि तब बनना उसको करेंगे, ठीक है स्टूडेंट। नेक्स्ट हम बात करते हैं एप्लीकेशंस ऑफ कंप्यूटर इन कैड प्रोसेसर्स, यानी कि इसमें बात करते हैं कि इसमें कौन कौन से इसके अनुप्रयोग यानी कि एप्लीकेशंस हैं कैड प्रोसेस की, कौन कौन से प्रोसेस है किसमें, कंप्यूटर यानी कैड प्रक्रिया में कंप्यूटर के अनुप्रयोग क्या क्या करें। पहला स्टूडेंट्स आपका है ज्योमेट्रिक मॉडलिंग। ज्योमेट्रिक मॉडलिंग का कार्य क्या होता है स्टूडेंट, किसी अंग की ज्यामिति का गणितीय वर्गीकरण कर इसके अंतर्गत आता है। यानी स्टूडेंट किसी चीज़ की अगर ज्योमेट्री होती है, जो मॉडलिंग होती है, वो इसी के अंतर्गत आता है। यानी कि कोई हम अगर डिजाइन कर रहे हैं, ठीक है ना, उसमें अगर ज्योमेट्री से रिलेटेड कोई भी समस्या आ रही है तो ज्योमेट्रिक मॉडलिंग के द्वारा उसको हम सॉल्व करते हैं। सेकेंड स्टूडेंट आपका है इंजीनियरिंग एनालिसिस। इंजीनियरिंग एनालिसिस में क्या होता है स्टूडेंट्स कि जैसे कि हमने कोई डिजाइन बना लिया है, ठीक है ना, अब उसके अंतर्गत अगर स्ट्रेस आ गया, स्ट्रेन आ गया है, हीट ट्रांसफर एनालिसिस आ गया है, तो हम क्या करेंगे, इंजीनियरिंग एनालिसिस से हम उसको स्टडी करेंगे, ठीक है ना, उस चीज़ को हम आइडेंटिफाई करेंगे। थर्ड है स्टूडेंट्स की डिजाइन रिव्यू एंड इवेल्युएशंस, यानी कि डिजाइन की समीक्षा एवं मूल्यांकन। ग्राफिक्स टर्मिनल की सहायता से डिजाइन की यथार्थता मापी जाती है, यानी कि जो ग्राफिक टर्मिनल्स होता है उसकी सहायता से हम क्या करेंगे, इसकी एक्यूरेसी को मापेंगे तथा असेंबली, आंतरिक जोड़, बीमी गणना आदि इसके अंतर्गत आता है। यानी कि इसमें क्या होता है, जो असेंबलिंग रिलेटेड जो भी समस्याएं आएंगी, मैकेनिकल जॉइंट्स जो आते हैं आपका, ठीक है ना, बीमी गणना की डायमेंशनल जो भी काउंटिंग आएगी वो इसी के अंतर्गत आती है, ठीक है स्टूडेंट। नेक्स्ट आपका है स्वचालित ड्राफ्टिंग, यानी कि ऑटोमेटेड ड्राफ्टिंग। इसमें क्या होता है, कम से कम समय में उच्च यथार्थ अभियांत्रिकी डिजाइन तैयार की जा सकती है। इसमें डिजाइन की तैयार कॉपी की जाती है, मॉनिटर की ड्राइंग को सॉफ्ट कॉपी तथा पेपर पर ड्राइंग को हैंड कॉपी का। इसमें ध्यान दीजिएगा, अगर हम कोई डिजाइन अगर हम किस पे कंप्यूटर पे करते हैं, मॉनिटर की सहायता से करते हैं, मॉनिटर पर करते हैं तो उसको सॉफ्ट कॉपी कहते हैं। अगर वही डिजाइन को अगर हम हाथ से करते हैं तो उसे हैंड से करते हैं, ठीक है ना। इसमें ध्यान दीजिएगा, अगर हम एप्लीकेशंस की बात करें, आपके दिमाग में एकदम सेट हो जाना चाहिए था कि इसके जो कैड के जो मेन एप्लीकेशंस क्या क्या हैं, यानी जो उसके अंदर एप्लीकेशंस होते हैं, कैड के अंदर जो एप्लीकेशंस होते हैं उनका कौन कौन से प्रोसेस सिस्टम्स में क्या क्या होते हैं। तो ये स्पेशली आपका 4 होता है, ज्योमेट्रिक मॉडलिंग, इंजीनियरिंग एनालिसिस, डिजाइन रिव्यू एंड इवैल्यूएशंस, ऑटोमेटिक ड्राफ्टिंग, ठीक है ना। यही 4 चीज़ें आती हैं, ठीक है ना। चलिए ठीक है, आगे बढ़ते हैं। एडवांटेज ऑफ कैड, यानी कैड के लाभ क्या क्या है देखते हैं। अभियांत्रिकी उत्पादन दर उच्च होती है, इसमें हर जगह इसमें जो आपका प्रोडक्शन रेट होता है वो हाई होता है। डिजाइन में बदलाव आसानी से हो जाता है एवं समय की बचत अधिक होती है।
मैनुअल ड्राफ्टिंग कर त्रुटियों में कमी आती है। डिजाइन यथार्थ एवं परिष्कृत होता है। डिजाइन स्वच्छ एवं सुंदर होता है। इसमें ध्यान दीजिएगा, इसमें होता क्या है कि जो आपका कैड होता है, कैड में ये हो जाता है कि जैसे कि मैनुअल ड्राफ्टिंग हम करते हैं तो इसमें क्या होता है कि जो जो उसमें एरर होती है वो बहुत कम हो जाती है। और इसकी जो इसमें डिजाइन होती है वो एकदम एक्यूरेट होती है, ठीक है ना। एक्यूरेट होती है, स्वच्छ होती है और सुंदर होती है। और जो भी स्टूडेंट्स हैं जो कैड का अगर पढ़ाई कर रहे होंगे, अगर डिप्लोमा करने के बाद कैड कर लेंगे, उसके साथ कंपनीज वगैरह में इसकी रिक्वायरमेंट आती है। क्यों कंपनी जो है इंजीनियर इसलिए हायर करती है, वो क्या करते हैं, बढ़िया बढ़िया डिजाइन तैयार करते हैं, ठीक है ना, और उसको एलोट करते हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, तो चलिए आज के लिए बस इतना ही। नेक्स्ट लेक्चर में आपको हम कैम पढ़ाएंगे। ठीक है स्टूडेंट्स, थैंक यू। और घर पर रहिए, सुरक्षित रहिए और पढ़ाई करते रहिए।